नमस्कार, मैं डॉक्टर इप्शिता। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो ठंड है वो आ चुकी है, विंटर सीजन स्टार्ट हो चुका है। ऐसे में अचानक जब चुभने वाली ठंड हवा जो है, ठंडी हवा हमें लग जाती है, सडनली बहुत तेज हमको कफ एंड कोल्ड या सर्दी हो जाती है, तो ऐसी कंडीशन में होम्योपैथी की एक बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है जिसका नाम है एकोनाइट 6। ये आपको दिन में 4 बार लेना है। बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। बड़े हों चाहे छोटे, सब इसे ले सकते हैं। और भी आपको कोई क्वेरी हो तो आप मुझे डीएम कर सकते हैं। फॉलो फॉर मोर अपडेट।